अगर आप किसी भी वीडियो के पीछे बैकग्राउंड नॉइज़ को रिमूव करना चाहते हैं तो फिल्मोरा को सबसे पहले ओपन करें, यहाँ से सिलेक्ट करें न्यू प्रोजेक्ट को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से प्रोजेक्ट मीडिया को सिलेक्ट करें और इंपोर्ट करें। जो भी वीडियो का आप नॉइज़ रिमूव करना चाहते हैं उस वीडियो को सिलेक्ट करें, टाइमलाइन पे लेके आएँ। इसके बाद इस वीडियो को राइट क्लिक करेंगे, डिटैच ऑडियो, इससे ऑडियो सेपरेट हो जाएगा। फिर ऑडियो पे डबल क्लिक करें, यहाँ पे ऑप्शन आएगा रिमूव बैकग्राउंड नॉइज़, इसको चेक इन करें और ओके कर दें। अब आपकी वीडियो के पीछे बैकग्राउंड नॉइज़ रिमूव हो चुका है। अब इसको एक्सपोर्ट करें, जो भी नेम आप देना चाहते हैं उस नेम के साथ इसको सेव करें और जिस लोकेशन पे इसको सेव करना चाहते हैं उस लोकेशन को सिलेक्ट करें और फिर इसको एक्सपोर्ट करें। एक्सपोर्ट होने के बाद अगर आप देखना चाहते हैं कि आपकी वीडियो कहाँ पर सेव हुई है, तो इसको फाइंड टारगेट करें। जहाँ पर भी आपकी वीडियो सेव हुई होगी, ये वहाँ पे शो हो जाएगी।